महिमा जी आपका कॉल आ रहा है, प्लीज अपना कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस महिमा, आपसे किसी को बहुत ही अर्जेंट काम है। महिमा जी, महिमा जी आप अपना कॉल जल्द से जल्द उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस महिमा, आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है, प्लीज अपना थोड़ा सा समय निकाल कर कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस महिमा, आपसे किसी को बहुत ही अर्जेंट काम पड़ गया। महिमा जी कृपया करके जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा।